शाहजहांपुर जिले में लगातार हो रही बारिश के चलते जिले के सभी नदी नाले उफान पर हैं और कई गांव का जिला मुख्यालय से संपर्क टूट गया है। क्षेत्र की फिलर, चखुंदर, कालीसिंध, पार्वती और तेबस नदियां उफान पर चल रही हैं, जो कि खतरे के निशान से ऊपर बह रही हैं। इधर दुपाड़ा रोड पर लखुंदर नदी के पुल पर एक ट्रक पानी में तेज बहाव में बह गया, जिसको लेकर रेस्क्यू करके चालक को सुरक्षित बाहर निकाला गया। हालांकि ट्रक अभी भी पानी में फंसा हुआ है। वहीं एक तरफ